दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि एयर कंडीशनर में पानी निकलता है, पर सवाल ये आता है कि आखिर ये पानी निकलता कहाँ से है और कैसे निकलता है। बहुत ही अच्छी जानकारी देंगे। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, दरअसल एयर कंडीशनर से पानी निकलने की क्रिया को आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब हम किसी गिलास में ठंडा पानी भर कर रख देते हैं तो गिलास के ऊपर पानी की बूंदे जम जाती है और कुछ समय के बाद यह बूंदे पानी के रूप में गिलास के नीचे इकट्ठा हो जाती है। ऐसे ही जब एयर कंडीशनर चलता है तो उसमें लगे पाइप से गुजरती है और उस पाइप के ऊपर पानी की बूंदें जमा हो जाती है और यही बूंदें बाहर के गर्म वातावरण के संपर्क में आकर पानी का रूप ले लेती है और यही पानी एयर कंडीशनर से बाहर निकलती है। यही कारण है कि एयर कंडीशनर से पानी निकलती है।